तो भाई टपक गया तुम्हारा, हाँ? भेजा फ्राई हो गया होगा। वैसे वो पहले भी मर चुका है, पर इस बार लगता है जैसे सचमुच मर गया। और तुम्हारे सिस्टर और पापा वो भी? दोनों मर चुके। लेकिन मम्मी जी की तबीयत तो ठीक है ना? एक शैतान ने मार दिया। कोई दोस्त तो होगा। उसका भी सीना चीर दिया। ऐसी मेंटल कंडीशन में तुमसे ये मिशन हो पाएगा? वैसे मैं गलत हुआ भी तो अब बचा क्या है खोने को।